हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल स्टडी पॉइंट में। दोस्तों, आज हम आपके लिए टॉप 50 ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो आरआरबी एनटीपीसी में पूछे गए हैं। ठीक है, तो आपके लिए ये सारे के सारे 50 क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहे और लास्ट तक ज़रूर देखें। ठीक है, आइए फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देश की पहली यात्री ट्रेन जो 16 अप्रैल 1853 को बॉम्बे के बड़ी बंदर स्टेशन और थानों के बीच चली थी, उसका नाम लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, तो इसमें से और भी क्वेश्चन हम बना सकते हैं, जैसे कि इस टाइप का भी क्वेश्चन आता है कि जो देश की पहली यात्री ट्रेन थी वो कब चलाई गई थी, तो आप बता सकते हैं 16 अप्रैल 1853 को वो ट्रेन चलाई गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पोखरण द्वितीय कब आयोजित किया गया था, तो ये 11 मई 1998 को आयोजित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 3, भारत का पहला परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को हुआ था। ओके, भारत का जो पहला परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को हुआ था। यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर, राउरकेला स्टील प्लांट इन विच स्टेट, राउरकेला जो स्टील प्लांट है वो किस राज्य में स्थित है, तो राउरकेला जनरल सी बात है, सबको पता है कि राउरकेला जो पड़ती है वो उड़ीसा में स्टेट में पड़ती है, तो ये तो सबको पता होना चाहिए। तो जो वो उड़ीसा स्टेट में स्थित है। ठीक है, तो इसका जो स्थापना हुआ था 1955 में हुआ था। ये कहाँ से हुआ था? जर्मनी से। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 6 नंबर, लखनऊ में कौन सा कढ़ाई कला प्रसिद्ध है, लखनऊ में चिकनकारी कला प्रसिद्ध है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 7 नंबर के आते हैं, यूएनओ का 8वां सेक्रेटरी जनरल कौन है, यूएनओ का जो 8वां जनरल सेक्रेटरी कौन है? वान की मून है। ठीक है, वो कहाँ का रहने वाला है? साउथ कोरिया का। उसका जो हेड है अभी जो एंटोनियो गेटरेस। ठीक है, और जो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। तो इसका हेड क्वार्टर पड़ता है न्यूयॉर्क। यूएनओ का हेड क्वार्टर न्यूयॉर्क है। ओके, क्वेश्चन नंबर 8, यूएनए में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? यूएनए में टोटल 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। ओके, इसका जो प्रेसिडेंट है वोल्कान बोजकिर। क्वेश्चन नंबर 9 क्या आते हैं, संयुक्त राष्ट्र को शांति का नोबेल पुरस्कार कब मिला? 2001 को। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र को नोबेल पुरस्कार कब मिला था शांति का? 2001 को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन 10 नंबर के आते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सारे के सारे दोस्तों एनटीपीसी में पूछे जा चुके हैं, इसीलिए आप सारे क्वेश्चन को अच्छे से नोट्स कर लीजिए। 10 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तो संयुक्त राष्ट्र के गठन के दौरान देश की संख्या क्या थी? जब संयुक्त राष्ट्र का गठन हुआ था उस टाइम जो देश की संख्या थी वो 51 थी। टोटल कंट्रीज कितनी थी? 51 कंट्रीज थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्थापित, मतलब भारतीय जो राष्ट्रीय कांग्रेस का जो स्थापना हुआ था वो कब हुआ था? इसका जो शुरू किया गया था कांग्रेस को, तो 1885 को शुरू किया गया था। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं कि भारतीय जो राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना हुआ था वो कब हुआ था, तो ये 1885 को स्थापना हुआ था इसको। ठीक है, इसका फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, महात्मा गांधी ने किस कांग्रेस को गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? जो महात्मा गांधी जो किस कांग्रेस के गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? ठीक है, तो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में लिए थे। वो कब भाग लिए थे? 1931 को भाग लिए थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर की ओर आते हैं, आईएनसी के पहले राष्ट्रपति कौन थे? जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, आईएनसी का फुल फॉर्म होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो उसके जो पहले राष्ट्रपति बने थे वो कौन बने थे? उमेश चंद्र बनर्जी। ठीक है, वो कौन थे? उमेश चंद्र बनर्जी। आईएनसी लखनऊ का जो अधिवेशन के अध्यक्ष थे वो कौन थे? मजूमदार। ठीक है, वो कब बने थे? 1916 को। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर की ओर, तो जो आईएनसी की पहली महिला राष्ट्रपति थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आईएनसी की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? वो एनी बेसेंट थी। ठीक है, कौन थी? एनी बेसेंट। तो ये कब बनी थी? 1917 को बनी थी। जो आईएनसी की पहली महिला राष्ट्रपति कब बनी थी? 1917 को बनी थी। ओके, क्वेश्चन नंबर 17, जिन्होंने 1931 में कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की वो कौन थे? वो सरदार पटेल थे। ठीक है, जिन्होंने 1931 में कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, सरदार पटेल ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे?
जो कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने थे वो कौन थे? वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। ठीक है, कौन थे कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति? बदरुद्दीन तैयब जी। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं है वो कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसमें संविधान सबको पता है कि संविधान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा है, लेकिन वो भारतीय जो कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो उसमें शामिल नहीं थे। ठीक है, ये भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कई बार इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन ये भारतीय कांग्रेस अध्यक्ष में शामिल नहीं थे। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 20 नंबर, कांग्रेस का पहला ग्रामीण अधिवेशन स्थल कहाँ है? तो जो कांग्रेस का पहला ग्रामीण अधिवेशन स्थल है वो फैजपुर में है। ठीक है, वो महाराष्ट्र फैजपुर में है। तो 28 दिसंबर 1936 को इसको कांग्रेस का पहला ग्रामीण अधिवेशन स्थल माना गया था। ठीक है, 28 दिसंबर 1936 को। ओके, आते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 21, महात्मा गांधी द्वारा होस्ट कांग्रेस अधिवेशन बेलगाम और कर्नाटक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी अध्यक्ष कांग्रेस अधिवेशन, महात्मा गांधी जो थे उसका कांग्रेस अधिवेशन कब था? कब हुआ था? 1924 को हुआ था। ठीक है, तो महात्मा गांधी प्रेसिडेंट कांग्रेस सेशन इन 1924। ओके, क्वेश्चन नंबर 23, 1929 में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में क्या हुआ था? जो 1929 लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज हुआ था। ओके, क्या हुआ था? पूर्ण स्वराज। क्वेश्चन नंबर 24 की ओर आते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में पहली बार भारत का राष्ट्रीय गान गाना गया था। जब कोलकाता अधिवेशन में पहली बार भारत का राष्ट्रीय गान गाया गया था। ठीक है, ये याद रखिएगा कि पहली बार राष्ट्रीय गान कहाँ गाया गया था? कोलकाता अधिवेशन में पहली बार भारत का राष्ट्रीय गान गाया गया था 27 दिसंबर 1911 को। कब गाया गया था? 27 दिसंबर 1911 को। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन 25, HTTP का फुल फॉर्म क्या होता है? ठीक है, HTTP का फुल फॉर्म होता है द हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला उपग्रह, ये तो सबको पता ही होना चाहिए कि भारत का पहला उपग्रह क्या था? आर्यभट्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 27 की ओर। नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाते हैं हम लोग? नेशनल टेक्नोलॉजी 11 मई को बनाते हैं। ठीक है, 28 क्वेश्चन नंबर, बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा निर्मित है? राजा चोल। ठीक है, बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा निर्मित है? राजा चोल, याद रखिएगा ये। 29, खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था, कब शुरू किया गया था? जब खिलाफत आंदोलन का स्टार्टिंग हुआ था वो कब स्टार्ट किया गया था? तो वो 1999 को स्टार्ट किया गया था। कब स्टार्ट हुआ था? 1919 को। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि खिलाफत आंदोलन कब स्टार्ट किया गया था? 1919 को स्टार्ट किया गया था। ठीक है, तो जो खिलाफत आंदोलन था, जैसे कि वो किसके असहयोग आंदोलन किसके आंदोलन से शुरू हुआ था? जो खिलाफत आंदोलन की से शुरू हुआ था। ठीक है, जो असहयोग आंदोलन था वो खिलाफत आंदोलन से ही शुरू हुआ था, ये याद रखिएगा। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। खिलाफत आंदोलन शुरू कब किया गया था और असहयोग आंदोलन किसके आंदोलन से शुरू हुआ था? वो खिलाफत आंदोलन से ही शुरू हुआ था। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 31, जो खिलाफत आंदोलन किस देश की देन है? वो तुर्की की देन है। ओके, खिलाफत आंदोलन तुर्की की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 32, 1913 में भारतीय का नोबेल पुरस्कार मिला, किसको मिला था? रविंद्रनाथ टैगोर को। किसके लिए? गीतांजलि के लिए मिला था। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए 1913 में भारतीय को नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, गांधी ने दांडी से नमक मोर्चा शुरू किया, दांडी किस जिले में है? जो गांधी जी ने जो दांडी से नमक मोर्चा शुरू किया था वो किस जिले में पड़ता है? गांधी जी ने नमक मोर्चा शुरू कब किया था? 12 मार्च 1930 को शुरू किया था। ठीक है, वो तो कहाँ से शुरू किया था? गुजरात से शुरू किया था, लेकिन वो जिला कौन सा है? नवसारी है। ठीक है, ये सबको पता है कि गुजरात से शुरू किया था, लेकिन लोग को जिला पता नहीं होता कि कौन सा जिला है, कहाँ से शुरू किया गया था गुजरात में। तो वो नवसारी जिला से शुरू किया गया था और 12 मार्च 1930 को शुरू किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 34, गांधी इरविन संधि पर हस्ताक्षर किस वर्ष किए थे? ठीक है, जो गांधी का जो इरविन संधि पर हस्ताक्षर हुआ था उस किस वर्ष में हुआ था? वो 1931 में हुआ था। ठीक है, कब किए थे? 1931 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 35 को आते हैं, बहुरूपी गांधी इस पुस्तक के लेखक कौन है? जो बहुरूपी गांधी जो पुस्तक लिखा गया था उसका लेखक कौन थे? अनु बंदोपाध्याय। ठीक है, कौन थे? अनु बंदोपाध्याय।
नेक्स्ट क्वेश्चन 36 की ओर आते हैं। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस भारत आए किस विश्वविद्यालय में भाषण दिया? वो BHU में दिया था। किस में दिया था? विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में दिया था। ठीक है, वो विनोबा यूनिवर्सिटी में कब दिए थे? वो 16 फरवरी 1916 को दिए थे। ठीक है, याद रखिएगा कि किस विश्वविद्यालय में भाषण दिए थे? विनोबा भावे यूनिवर्सिटी। ओके, वो कब दिए थे? 16 फरवरी 1916 को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 37 की ओर आते हैं। असहयोग आंदोलन गांधी जी ने क्यों वापस लिया था? जो असहयोग आंदोलन गांधी जी ने शुरू किए थे उसको वापस क्यों लेना पड़ा? क्योंकि वो चोरी हत्याकांड के कारण उसको असहयोग आंदोलन गांधी जी को वापस लेना पड़ा था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं 38। इसरो फाउंडेशन कब हुआ था? 15 अगस्त 1969 को। ठीक है, तो इसरो का जो पूरा नाम क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 39 की ओर आते हैं। इसरो ने 12 जनवरी 2018 को अपना 100वां उपग्रह लॉन्च किया। उसका क्या नाम है? जैसे टू सीरीज बाय PSLV C44। ठीक है, वो कहाँ से लॉन्च किया था? श्रीहरिकोटा से। ठीक है, टू सीरीज बाय PSLV C40 फ्रॉम श्रीहरिकोटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 40 नंबर। 2008 में इसरो के अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष G माधवन नायर। ये थे, ठीक है, अभी है नहीं। तो 2008 में अध्यक्ष G माधवन नायर थे। ये क्योंकि ये NTPC में सवाल आया हुआ था, इसीलिए क्वेश्चन को ऐड करना पड़ा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 41 की ओर आते हैं। GSAT-7A सैन्य संचार उपग्रह द्वारा निर्मित। ये जो GSA-7A मिलिट्री जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है वो किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था? तो वो इसरो के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था। ठीक है, याद रखिएगा, GSAT-7A इसरो के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 42 को आते हैं। 2019 में इसरो ने किस स्थान से 28 उपग्रह प्रक्षेपित किए? ठीक है, तो किस स्थान से किए थे? वो श्रीहरिकोटा से किए थे। सेंटर कहाँ था उसका? श्रीहरिकोटा। ठीक है, और उसका जो सतीश धवन स्पेस, ठीक है, सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से किए थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 43। 2019 में इसरो द्वारा किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया? GS-AT-31। 2019 में इसरो द्वारा GS-AT-31 का प्रक्षेपण किया गया था। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सब क्वेश्चन को आप अच्छे से नोट्स कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 44 की ओर आते हैं। इसरो फाउंडर कौन है? विक्रम साराभाई। ठीक है, ये याद रखिएगा, इसरो का फाउंडर कौन है? विक्रम साराभाई। इसरो चेयरमैन, जो फर्स्ट जो चंद्रयान हुआ था उसके दौरान इसरो का अध्यक्ष कौन थे? जो चंद्रयान फर्स्ट के दौरान इसरो के अध्यक्ष कौन थे? G माधवन नायर। ठीक है, माधवन नायर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 45 नंबर, जो चंद्रयान के 1 के दौरान इसरो के अध्यक्ष कौन थे? G माधवन नायर। ठीक है, 46 नंबर क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसरो द्वारा लॉन्च किया गया पहला उपग्रह है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसरो द्वारा लॉन्च किया गया पहला उपग्रह है रोहिणी। क्या है उसका नाम? रोहिणी। तो रोहिणी को इसरो द्वारा कब लॉन्च किया गया था? वो 18 जुलाई 1980 को लॉन्च किया गया था। ठीक है, रोहिणी को 18 जुलाई 1980 को इसरो द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का लॉन्च किया गया पहला उपग्रह। ये कहाँ से लॉन्च किया गया था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। ठीक है, इसका सेंटर कहाँ पड़ता है? श्रीहरिकोटा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें जैसे, तो इसका सेंटर है श्रीहरिकोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 47 की ओर। तो ये लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, इसरो ने किस तारीख को चंद्रयान 1 से संबंध खो दिया था? जो चंद्रयान 1 जो छोड़ा था तो उसने किस तारीख को उससे संबंध खो गया था? ठीक है, 29 अगस्त 2009 को। इसरो ने 29 अगस्त 2009 को चंद्रयान 1 से अपना संबंध खो दिया था। ठीक है, तो 29 अगस्त 2009 को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सब सारे के सारे क्वेश्चन को आप अच्छा से नोट कर लीजिए, क्योंकि ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। थैंक यू।